चैप्टर का नाम है आपका द हैप्पी प्रिंस। द हैप्पी प्रिंस, मतलब प्रसन्न राजकुमार, खुश राजकुमार। राइटर कौन है? ऑस्कर वाइल्ड। ऑस्कर वाइल्ड। तो थोड़ा सा राइटर के बारे में समझ लेते हैं हम लोग। ऑस्कर वाइल्ड वॉज बॉर्न ऑन 1854। जन्म हुआ क्या इनका 1854 में, एंड ही वॉज डाइड ऑन 1900, और इनकी मृत्यु हुई कि 1900 में। छोटी सी एज की इनकी, 46 ईयर्स की। वॉज एन आयरिश प्ले राइट, नॉवलिस्ट एंड पोएट। ये एक आयरिश नाटककार थे, उपन्यासकार थे और कवि थे। ही वॉज बॉर्न ऑन 16 अक्टूबर 1854। इनका जन्म 16 अक्टूबर 1854 को हुआ था। ही रोट इन डिफरेंट फॉर्म ऑफ लिटरेचर। उन्होंने अलग अलग तरह के साहित्य लिखे थे, बट ही इज द बेस्ट नोन फॉर हिज एपिग्राम्स और एंड प्लेज। लेकिन उनको जो पहचान मिली वो उनको एपिग्राम और प्लेज के रूप में मिली, है ना। वाइल्ड लर्न टू स्पीक फ्लुएंट फ्रेंच एंड जर्मन एट एन अर्ली एज। अर्ली एज मतलब प्रारंभिक अवस्था में, एक 15-16 साल के होंगे, तब उन्होंने बोलना सीखा था फ्रेंच और जर्मन को। He proved to be one of the most successful playwrights of late Victorian age. तो लेट विक्टोरियन एज में, यानी विक्टोरियन युग, जब रानी विक्टोरिया वहाँ की रानी थी, तो उस समय उन्होंने क्या किया था कि बहुत ही सक्सेसफुल प्ले राइट्स लिखे थे, सक्सेसफुल नाटक लिखे थे उन्होंने। ही डाइड ऑन 30 नवंबर 1900। उनकी मृत्यु जो हुई थी वो 30 नवंबर 1900 में हुई थी, एंड अर्ली एज ऑफ 46, जब वे केवल 46 के थे। At one place he wrote, "There is no such thing as a moral or an immortal book." तो एक जगह पर उन्होंने लिखा था कि कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो मोरल हो, नैतिक, अच्छी, और एन इमोरल बुक। कोई भी बुक या तो मोरल होती है या इमोरल होती है, या बुक्स या तो अच्छी होती है या बुरी होती है। बुक्स आर वेल रिटेन और बैडली रिटेन। बुक्स या तो अच्छे से लिखी होती हैं या फिर बुरे से लिखी होती हैं। दैट इज ऑल। और यही उन्होंने कहने का उनका तात्पर्य था। सिनॉप्सिस ऑफ द लेसन। तो लेसन का जो सारांश है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। सिनॉप्सिस, सारांश। दिस इज अ स्टोरी ऑफ अ स्टैचू ऑफ अ हैप्पी प्रिंस। ये कहानी है हैप्पी प्रिंस के स्टैचू की, मूर्ति की। स्टैंडिंग ऑन अ टॉल पिलर, एक जो ऊंचे पिलर पर खड़ी हुई है, हाई अबव द सिटी, शहर के ऊपर। इट वॉज कवर्ड विद गोल्ड, और इसको कवर किया गया है गोल्ड से, सोने की पत्तियों से। एक है स्फेयर्स फॉर आईज एंड रूबी इन हिज स्वॉर्ड। उसकी आंखों में स्फेयर्स लगे हुए हैं, उसकी तलवार में रूबी लगी हुई है। द स्टैचू वेप्ट एट द सफरिंग ऑफ द पीपल। जो स्टैचू है वो लोगों के दुखों को देख करके रोने लगती है, बट कुड नॉट मूव टू हेल्प हिम। लेकिन वो मूव नहीं कर पाती है उनकी हेल्प करने के लिए। वन डे अ स्वैलो लैंडेड ऑन द स्टैचू। एक दिन एक स्वैलो, गौरैया पक्षी, वो स्टैचू पर आता है, उतरता है। द बर्ड हैड अ पिटीफुल हार्ट। पक्षी का जो दिल होता है ना, उसमें बहुत दया होती है। एंड वॉज मूव टू सी द स्टैचू वीपिंग। और जब वो स्टैचू को रोता हुआ देखती है पक्षी, तो उसको उसके दिल में दया आ जाती है। एक डिसाइडेड टू स्टे हियर एंड हेल्प द पीपल फॉर द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्लेस। और वो फैसला करती है कि वहाँ पे रुक जाएगी और लोगों की हेल्प करेगी, ठीक है ना। किसके लिए? हैप्पी प्रिंस जो स्टैचू है उसके लिए। द बर्ड स्टार्टेड हेल्पिंग द पीपल इन डिस्ट्रेस विद द रूबीज।
पक्षी जो होती है वो लोगों की हेल्प करना शुरू करती है। इन डिस्ट्रेस विथ द रूबी फायर्स एंड द गोल्ड ऑफ द स्टैचू। और स्टैचू जो होता है वो अपनी रूबीज को, सेफायर्स को और गोल्ड को खो देता है। When the people found that all the decoration of the statue had gone, और जब लोगों को ये पता चलता है कि स्टैचू का जितना भी डेकोरेशन था वो सब चला गया, खत्म हो गया, they melted it and threw the lead heart away on the heap of the waste। वे इसे गला देते हैं और इसका जो हार्ट था, शीशे का हार्ट, लेड का जो हार्ट था, वो क्या करते हैं, वेस्ट में डाल देते हैं, कूड़े में डाल देते हैं। द बर्ड ऑलरेडी ले देयर डेड। पक्षी जो थी वो वहीं पे मरी हुई पड़ी थी। एंड वेन इट कुड नॉट हेल्प द पीपल एनी मोर, क्योंकि अब वो और ज़्यादा लोगों की हेल्प नहीं कर पाई थी, उसकी मृत्यु हो गई थी। द एंजल केम एंड टुक द हार्ट ऑफ द स्टैचू एंड द बर्ड टू द गॉड। तो एंजल आते हैं, देवदूत, और वे क्या करते हैं कि जो स्टैचू का हार्ट है और जो बर्ड है उसे लेकर के जाते हैं गॉड के पास, भगवान के पास। वेयर बोथ वर ब्लेस्ड, उन दोनों को ही भगवान का आशीर्वाद मिलता है। द बर्ड वुड सिंग इन द गार्डन ऑफ पैराडाइज, और जो पक्षी होती है वो भगवान के स्वर्ग में गाना गाती है। एंड द हैप्पी प्रिंस वुड सिंग सॉन्ग्स ऑफ डिवाइन प्रेज इन द गॉड सिटी ऑफ गॉड। और जो हैप्पी प्रिंस होता है वो क्या करता है कि जो भगवान का जो स्वर्ग होता है, जो शहर होता है, सोने का होता है, वहाँ पर वो भगवान की भजन करता है, उनके गुण गाता है। तो ये क्योंकि समरी, चलिए आप पढ़िए इस लेसन को डिटेल से, विस्तार से पढ़िए। High above the city, on a tall column, stood the statue of the Happy Prince. He was gilded all over with thin leaves of fine gold. For eyes he had two bright sapphires, had a large red ruby glowed on his sword head. One night there flew over the city a little swallow. His friends and had gone away to Egypt 6 weeks before, but he had stayed behind. Then he decided to go Egypt too. All day long he flew, and at night at time he arrived at the city. What shall I put up? He said. I hope the town has made preparation. Then he saw the statue on the tall column. I will put there, he cried. It is a fine position with plenty of fresh air. So he alighted just between the field of the Happy Prince. ओके। हाई एबव द सिटी, शहर के ऊपर, ऊंचाई पर, ऑन अ टॉल कॉलम, एक टॉल कॉलम पर, ऊंचे कॉलम पर, स्टैचू ऑफ हैप्पी प्रिंस, हैप्पी प्रिंस की जो मूर्ति लगी हुई थी। पिक्चर बनी हुई है, आप देख सकते हो, इसी तरह से मूर्ति लगी हुई थी। ही वॉज ग्लाइडिंग ऑल ओवर विथ थिन लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड, और उसके ऊपर अच्छे से सोने की पत्तियाँ, पतली पतली पत्तियाँ, पर्क लगाई गई थी। और आईज ही हैड टू ब्राइट सैफायर, आँखों में सैफायर लगी हुई थी। एंड अ लार्ज रेड रूबी ग्लोड ऑन हिज स्वॉर्ड हिल, और तलवार के हत्थे पर रूबी लगी हुई थी, रेड रूबी लगी हुई थी। वन नाइट देयर फ्लू ओवर द सिटी अ लिटिल स्वॉलो, एक रात शहर के ऊपर से उड़ता हुआ एक छोटा सा गौरैया पक्षी आता है। ही हिज फ्रेंड हैड ऑलरेडी गॉन अवे टू इजिप्ट 6 weeks बिफोर, उसके जो फ्रेंड्स थे वो पहले ही इजिप्ट जा चुके थे 6 हफ्ते पहले। बट ही हैड स्टेड बिहाइंड, वो पीछे रह गया था। देन ही डिसाइडेड टू गो टू इजिप्ट टू, फिर उसने भी फैसला किया वो भी इजिप्ट जाएगा। ऑल डे लॉन्ग ही फ्लू, वो पूरा दिन उड़ता रहा। एंड एट नाइट टाइम ही अराइव्ड एट द सिटी, और रात के समय वो शहर पहुंच गया। वेयर शैल पुट अप, ही सेड, उसने कहा मैं कहाँ रुकूं। आई होप द टाउन हैज मेड प्रिपरेशंस, मुझे लगता है कि शहर में कुछ तैयारियां चल रही हैं। देन ही सॉ द स्टैचू ऑन द टॉल कॉलम,
फिर उसने एक ऊंचे कॉलम पर स्टैचू को देखा। आई विल पुट अप देयर, मैं यहाँ रुकूंगा। ही क्राइड, वो चीखा। इट इज़ अ फाइन पोजिशन विथ प्लेंटी ऑफ फ्रेश एयर। ये बहुत अच्छी पोजीशन है और यहाँ पे बहुत सारी फ्रेश एयर भी चलेगी। सो ही लाइक जस्ट बिटवीन द फीट ऑफ द हैप्पी प्रिंस, तो वो हैप्पी प्रिंस के पैरों के बीच में उतर गया। I have a golden bedroom, he said softly to himself as he looked around, and he prepared to go to sleep. But just as he was putting his head under his wing, a large drop of water fell on him. What a curious thing, he cried. There is not a single cloud of the sky. The stars are cute, clear, and bright, and yet it is raining. Then another drop fell. What is the use of a statue if it cannot keep the rain off? He said. I must look for a good chimney pot, and he determined to fly away. But before he had opened his wings, a third drop fell, and he looked up and saw uh, what he what did he see? हम्म, The eyes of the happy prince were filled with tears, and tears were running down his golden cheeks. His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity. Who are you? He said. I am the happy prince. Why are you weeping then? Asked the swallow. You have cute drenched me. ओके। आई हैव गोल्डन बेडरूम, ही सेड सॉफ्टली टू हिमसेल्फ। उसने धीरे से अपने आप से कहा, अरे मेरे पास तो सोने का बेडरूम है। एज ही लुक अराउंड, उसने चारों तरफ देखा। एंड ही प्रिपेयर टू गो टू स्लीप, और वो सोने की तैयारी करने लगा। बट जस्ट एज ही वॉज पुटिंग हिज हेड अंडर हिज विंग्स, पर जैसे ही वो अपने सिर को अपने पंख के अंदर रखने जा रहा था, अ लार्ज ड्रॉप ऑफ वाटर फेल ऑन हिम, एक पानी की बड़ी सी बूंद उसके ऊपर गिरी। व्हाट अ क्यूरियस थिंग, ही क्राइड, वो चीखा, ये क्या अजीब सी चीज़ है। देयर इज नॉट अ सिंगल क्लाउड इन द स्काई, आकाश में तो एक भी बादल नहीं था। एंड द स्टार्स आर क्वाइट क्लियर, तारे भी निकले हुए थे। एंड ब्राइट, चमक भी रहे थे। ये कि किस दिन फिर भी बारिश हो रही है। देन अनदर ड्रॉप फेल, फिर एक और बारिश की बूंद गिरी। व्हाट इज द यूज ऑफ अ स्टैचू इफ इट कैन नॉट कीप द रेन ऑफ, ही सेड। उसने कहा, स्टैचू का क्या मतलब है अगर ये बारिश को रोक नहीं सकता। आई मस्ट लुक फॉर अ गुड चिमनी पॉट, मुझे कोई चिमनी का पॉट ढूंढना पड़ेगा। एंड ही डिटरमाइंड टू फ्लाई अवे, और उसने फैसला कर लिया कि वो वहाँ से उड़ जाएगा। बट बिफोर ही हैड ओपन हिज विंग्स, लेकिन इससे पहले कि वो अपने पंख खोलकर, और थर्ड ड्रॉप फेल, तीसरी बूंद गिरी। एंड ये लुक अप, उसने ऊपर देखा। एंड सा, और देखा। आह, पग गई घीसी, अरे उसने क्या देख लिया। द आइज ऑफ हैप्पी प्रिंस वर फिल्ड विद टीयर्स, हैप्पी प्रिंस की आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। एंड टीयर्स वर रनिंग डाउन हिज गोल्डन चीक्स, और जो आंसू थे वो उसके सोने के चीक्स से लुढ़क के गिर रहे थे। हिज फेस वॉज सो ब्यूटीफुल इन द मूनलाइट, चंद्रमा की रोशनी में उसका चेहरा बहुत सुंदर लग रहा था। दैट द लिटिल स्वैलो वाज फिल्ड विद पिटी, छोटे से गौरैया को उसके ऊपर दया आ गई। ही सेड, उसने पूछा, हु आर यू, तुम कौन हो। आई एम हैप्पी प्रिंस, मैं प्रसन्न राजकुमार हूँ। वाई आर यू वीपिंग देन, ही आस्क्ड द स्वैलो। गौरैया ने पूछा, फिर तुम रो क्यों रहे हो। अरे हैप्पी हो तो क्यों रो रहे हो। यू हैव क्वाइट ड्रेंच्ड मी, तुमने मुझे बिल्कुल भिगो दिया। When I was alive and had a human heart, answered the statue, I did not know what tears were for I lived in the palace. Sorrow is not allowed to enter my my courtiers called me the happy prince, and the happy indeed was. So I lived, and so I died, and now that I am dead, they have set me up her so high that I can see the ugliness and all the misery of my city. And thought, my heart is made of lead, yet I cannot choose but dream. What is he not solid gold? Said the swallow to himself. He was too polite, polite to make any personal remarks. व्हेन आई वाज अलाइव, जब मैं जिंदा था,
जब मैं जिंदा था, एंड हैड अ ह्यूमन हार्ट, और मेरा दिल एक इंसान का था। आंसर्ड द स्टैचू, स्टैचू ने जवाब दिया, आई डिड नॉट नो व्हाट टीयर्स वर, मैं जानता ही नहीं था कि आंसू क्या होते। पर आई लिव्ड इन द पैलेस, क्योंकि मैं तो महल में रहता था। वेयर सारो इज नॉट अलाउड टू एंटर, जहाँ पर दुख को आने की परमिशन नहीं थी। माई कोर्टियर्स कॉल्ड मी द हैप्पी प्रिंस, मेरे सभासद, कोर्ट में जो काम करते हैं कोर्टियर्स, वो मुझे हैप्पी प्रिंस कहते थे। एंड हैप्पी इंडीड आई वॉज, और मैं सच में बड़ा खुश था। सो आई लिव, ऐसे ही मैं जिया, एंड सो आई डाइड, ऐसे ही मैं मर गया। एंड नाउ दैट आई एम डेड, और अब जब मैं मर गया हूँ, दे हैव सेट मी अप हियर सो हाई, उन्होंने यहाँ पे मुझे इतनी ऊंचाई पे रख दिया, दैट आई कैन सी द अगलीनेस, कि मैं देख सकता हूँ बदसूरती, एंड ऑल द माइजरी ऑफ माई सिटी, और अपने शहर के सारे दुखों को। एंड थो माई हार्ट इज मेक ऑफ लेग, और भले ही मेरा दिल लेग का बना हुआ है, ये आई कैन नॉट चूज बट वीप, मैं कुछ कर नहीं सकता, केवल रो सकता हूँ। What is he not solid gold? Said the swallow to himself. गौरिया ने अपने आप से कहा, अरे तुम्हारा तो सोना भी कठोर नहीं है। He was so polite to make any personal remark. वो इतना दयालु था कि कोई व्यक्तिगत रिमार्क उसके ऊपर नहीं कर पाया। Far away, continued the statue in a low musical voice. Far away, in a little street there, in a poor house, one of the windows is open, and through it I can see a woman seated at a table. Her face is thin and worn, and she was coarse red hands, all pricked by the needle, for she is a seamstress. She is embroidering flowers on a satin gown for the loveliest of the queens, maids of honor, to wear at the next court ball. In a bed in the corner of the room, her little boy is lying ill. He was a fever, and is asking his mother to give him oranges. His mother has nothing to give him but river water, so he is crying, swallow, swallow. Little swallow, will you not bring the ruby out of my god hilt? My feet are fastened to this pedestal and I cannot move. Far away, दूर पर, continued the statue in a low musical voice. स्टैचू ने अपनी बात कहना जारी रखा उसी संगीतमय आवाज़ में, प्यारी सी आवाज़ में। फार अवे इन लिटिल स्ट्रीट, दूरी पर एक गली में, एक छोटी सी गली में, देयर इज अ पुअर हाउस, एक गरीब का घर है। वन ऑफ द विंडो इज ओपन, उसकी एक विंडो ओपन है। एंड थ्रू इट आई कैन सी अ वुमन सीटेड एट अ टेबल, और मैं विंडो से देख रहा हूँ कि औरत जो है ना वो टेबल पे बैठी हुई है ना, टेबल पे बैठी हुई, टेबल के ऊपर नहीं बैठी, टेबल पे बैठी हुई है। हर फेस इज थिंग, उसका चेहरा पतला है, एंड वार्म, और तप रहा है। एंड सी हैज कोर्स रेड हैंड, और उसके जो हाथ हैं वो लाल पड़ गए हैं। और प्रिक्स बाय द नीडल, उसके हाथों में हर जगह सुइयाँ चुभ गई हैं, सुइयाँ। फॉर सी इज अ सीमट्रेस, क्योंकि वो एक दर्जी है, महिला दर्जी। शी इज एम्ब्रॉयडरिंग फ्लावर्स ऑन अ सैटिन गाउन फॉर द लवलीस्ट ऑफ द क्वींस मेड ऑफ ऑनर टू वियर एट द नेक्स्ट कोर्ट बॉल, और कोर्ट में पहनने के लिए वो रानी की दासी के कहने पर एक प्यारा सा सैटिन का जो रेशम का जो गाउन होता है उस पर फ्लावर की एम्ब्रॉयडरिंग कर रही है, फ्लावर्स बना रही है, कढ़ाई कर रही है उसकी। इन बेड इन द कॉर्नर ऑफ द रूम, और रूम के कॉर्नर में बेड पर हर लिटिल बॉय इज लाइंग इल, उसका छोटा सा बच्चा है वो बीमार है। ही हैज़ अ फीवर, उसके बुखार है। एंड इज आस्किंग हिज मदर टू गिव हिम ऑरेंजेस, और वो अपनी माँ से कह रहा है मुझे ऑरेंजेस दो। हिज मदर हैज़ नथिंग टू गिव हिम, उसकी माँ के पास देने के लिए कुछ है नहीं, बट रिवर वाटर, केवल नदी का पानी है। सो ही इज क्राइंग, इसलिए वो रो रहा है। स्वालो स्वालो लिटिल स्वालो, गौरैया गौरैया प्यारे गौरैया, छोटे से गौरैया। विल यू नॉट ब्रिंग हर
द रूबी आउट ऑफ माई स्वॉर्ड हिल। मेरे तलवार के हत्थे में जो रूबी लगी है, क्या तुम वो उसको नहीं दे सकते? माई फीट आर फास्टिंग टू दिस पेडेस्टल cannot एंड आई कैन नॉट मूव। मेरे पैर यहाँ पे जकड़े हुए हैं, जमे हुए हैं, और मैं तो चल नहीं सकता। I am waited for in Egypt, said the swallow. My friends are flying up and down the Nile and talking to the large lotus flower. Soon they will go to sleep. The prince asked the swallow to stay with him for one night, and he is messenger. The boy is so thirsty, and the mother too said. He said, I don't think I like boys, answered the swallow. I want to go to Egypt. But the happy prince looked so sad that the little swallow was sorry. It was very cold. Her, he said, but he agreed to stay with him for one night and his messenger. Thank you, little swallow, said the prince. आई एम वेटेड फॉर इन इजिप्ट सेक्टर सोलो। सोलो ने कहा, कोरे ने कहा, मेरा इंतजार हो रहा है इजिप्ट में। माई फ्रेंड्स आर फ्लाइंग अप एंड डाउन द नाइल। नाइल नदी पर मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो अप डाउन, ऊपर नीचे उड़ रहे हैं। एंड टॉकिंग टू लार्ज लोटस फ्लावर्स, और बड़े बड़े जो कमल के फूल लगे हुए हैं उनसे बातें कर रहे हैं। सुन दे विल गो टू स्लीप, जल्दी वो लोग सो जाएंगे। द प्रिंस आस्क्ड सोलो, राजकुमार ने गौरैया से कहा कि इसके विगिन फॉर वन नाइट, एक रात के लिए मेरे पास रुक जाओ। एंड बी हिज मैसेंजर, और मेरे मैसेंजर बन जाओ, संदेशवाहक। द बॉय सो थर्स्टी, बच्चा बहुत प्यासा है। एंड द मदर सो सैड, माँ बहुत दुखी है। ही सेड, उसने कहा, आई डोंट थिंक आई लाइक बॉयज, आंसर्ड द स्वॉलो। गौरैया पक्षी ने कहा, मुझे नहीं लगता कि मुझे लड़के पसंद हैं। आई वॉन्ट टू गो टू इजिप्ट, मैं तो इजिप्ट जाना चाहता हूँ। बट द हैप्पी प्रिंस लुक सो सैड, लेकिन हैप्पी प्रिंस इतना दुखी दिख रहा था दैट द लिटिल सोलो वाज सॉरी, कि जो छोटा सा गौरैया था उसे एक दुख हुआ। इट इज़ वेरी कोल्ड हेयर, यहाँ बहुत ठंडक है, ही सेड। बट ही एग्री टू स्टे विद हिम फॉर वन नाइट, फिर भी वो उसके साथ एक रात रुकने के लिए राजी हो गया। एंड बी हिज मैसेंजर, और उसका संदेश वाहक बन गया। थैंक यू लिटिल सोलो, थैंक यू, धन्यवाद छोटे गौरैया, से द प्रिंस, राजकुमार ने कहा। The swallow picked down the great ruby from the prince's sword and flew away with in his beak over the roofs of the town. He passed by the cathedral tower where the wire marble angels were sculpted. He passed by the palace and heard the sound of dancing. A beautiful girl came out on the balcony with her lover. I hope my dress will be ready in time for the state ball, she said. I have ordered flowers to be embroidered on it, but the seamstress are so lazy. द सोलो पिक आउट द ग्रेट रूबी फ्रॉम द प्रिंस स्वॉर्ड। गौरैया पक्षी ने राजकुमार के तलवार से वो रूबी निकाला। एंड फ्लू अवे विथ इट इन हिज बीक ओवर द रूफ ऑफ द टाउन, और उड़ गई शहर के ऊपर से उसे अपनी चोंच में लेकर। ही पास बाय द कैथेड्रल टावर, वो कैथेड्रल टावर के ऊपर से गुजरी, चर्च के टावर के ऊपर से गुजरी। वेयर द वाइट मार्बल एंजल्स वर स्कल्पचर्ड, जहाँ पर वाइट मार्बल की देवदूत बनी हुई थी। ही पास्ड बाय द पैलेस, वो महल के पास से भी गुजरी। एंड हर्ड द साउंड ऑफ डांसिंग, और वहाँ पर नृत्य की आवाज़ें सुनी। अ ब्यूटीफुल गर्ल केम आउट ऑन द बालकनी विद हर लवर, एक खूबसूरत सी लड़की अपनी प्रेमी के साथ में बालकनी में आई। आई होप माई ड्रेस विल बी रेडी इन टाइम फॉर द स्टेट बॉल, शी सेड, उसने कहा कि मैं आशा करती हूँ कि मेरी ड्रेस जो है वो जो स्टेट बॉल मतलब जो सभा में डांस होने वाला उससे पहले रेडी हो जाएगी। आई हैव ऑर्डर्ड फ्लावर्स टू बी एम्ब्रॉयडर्ड ऑन इट, मैंने आदेश दिया है कि इसके ऊपर फूलों को एम्ब्रॉयडर्ड कर दिया जाए, मतलब फूलों को उस पर जो है सिल दिया जाए। बट सीम स्ट्रेस आर सो लेजी, लेकिन जो दर्जी होते हैं वो बहुत आलसी होते हैं।
He passed over the river and saw the lanterns hanging on the masts of the ships. At last he came out. He came to the poor woman's house and looked in. The boy was losing feverishly on his bed, and the mother had fallen asleep. She was so tired in hope, and laid the great ruby on the table beside the woman's hip. Then he flew gently round the bed, fanning the boy's forehead with his wings. How cool I feel, said the boy. I must be getting better. And he sank into a delicious slumber. He passed over the river, वो नदी के ऊपर से गुजरा, and saw the lion king hanging on the mast of the ship, और उसने देखा कि जो जहाज है उसका जो सबसे ऊंचा हिस्सा है उस पर लाइन किंग टंगी हुई है. At last he came to the poor woman's house. आखिर में वो गरीब महिला के घर पहुंच गया. And looking, उसने अंदर देखा. The boy was dozing feverishly. बच्चा जो था वो खुशी खुशी अपने बैग पर ही लेटा हुआ था. And the mother had fallen asleep. और माँ जो थी वो सो गई थी. She was so tired, वो बहुत थक गई थी. And he hope and laid the great ruby on the table beside the woman's thimble. उसने औरत के बगल में ही उस ग्रेट रूबी को टेबल पर रख दिया. And he flew gently around the bed. फिर वो बेड के पास आराम से चुपचाप उड़ी. Fanning the boy's forehead with his wings. अपने पंखों से लड़के के माथे पर थोड़ी सी उसके हवा करी. हाउ कूल आई फील, मैं कितना ठंडा महसूस कर रहा हूँ, इससे द बॉय लड़के ने कहा. आई मस्ट बी गेटिंग बेटर, मैं ज़रूर ठीक हो रहा हूँ. एंड ही सैंक इनटू अ डिलीशियस स्लम्बर, और फिर वो खुशी खुशी सो गया. Then the swallow flew back to the happy prince and told him what he had done. It is curious, he remarked, but I feel cute worn now. All thought, it is so bold. That is because you have done a good action, said the prince, and the little swallow began to think and then fell asleep. Thinking always made him sleepy. When, when day broke, he flew down to the river and had a bath. Tonight I go to Egypt, said the swallow, and he was in high spirits at the prospect. He visited all the monuments and sat a long time on top of the church steeple. When the moon rose, he flew back to the happy prince. Have you any commissions for Egypt? He cried. I'm just starting. Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Will you stay with me one night longer? I am waited for in Egypt, answered the swallow. Then the swallow flew back to the happy prince. फिर जो swallow था गौरैया पक्षी, वो उड़ करके वापस चला गया हैप्पी प्रिंस के पास में. And told him what he had done, और उसने बताया कि उसने क्या किया. It is curious, he remarked. उसने कहा कि ये बहुत जिज्ञासु था. But I feel quite warm now. लेकिन मुझे अब काफ़ी गर्म फील हो रहा है. Although it is so cold, हालांकि बहुत ठंड है. That is because you have done a good action. ऐसा इसलिए है क्योंकि तुमने एक अच्छा काम किया है, सत्य प्रिंस राजकुमार ने कहा. And the little swallow began to think, और वो जो छोटा गौरैया था वो सोचने लगा. And then fell asleep, और फिर सो गया. Thinking always make him sleepy, और सोच के वो हमेशा ही सो जाता था. When day broke, he flew down to the river and had a bath. जब दिन निकला वो नदी पर गया और वहाँ पर स्नान किया. Tonight I go to Egypt. आज रात मैं इजिप्ट चला जाऊँगा, said the swallow, गौरैया ने कहा. And he was in high spirit at the prospect, और वो अपनी प्रस्ताव को लेकर के बड़ा खुश था. He visited all the monuments, वो हर एक monument से स्मारक पर गया. And sat a long time on the top of the church steps, और जो चर्च की चौकी थी वहाँ पर भी वो लंबे समय तक रुका. When the moon rose, जब चंद्रमा निकल आया, he flew back to the happy prince, वो हैप्पी प्रिंस के पास वापस आया. Have you any commission for Egypt? He cried. उसने कहा, क्या तुम्हें इजिप्ट से कुछ चाहिए? I'm just starting, मैं तो बस निकल रहा हूँ. Swallow, swallow, little swallow, said the prince. राजकुमार ने कहा, swallow, swallow, छोटे swallow. Will you stay with me one night longer? क्या तुम मेरे साथ एक रात और रुकोगे?
आई एम वेटिंग फॉर इन इजिप्ट, मेरा इजिप्ट में इंतजार हो रहा है। आंसर द swallow, गौरैया ने जवाब दिया। Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Far away across the city, I see a young man in a garret. He is leaning over a desk covered with papers, and in the glass by his side there is a bunch of withered violets. His hair is brown and crisp, and his lips are red as a pomegranate, and he has large and dreamy eyes. He is trying to finish a play for the director of the theater, but he is too cold to write anymore. There is no fire in the grate, and hunger has made him faint. स्वालो स्वालो लिटिल स्वालो, गौरैया गौरैया छोटे से गौरैया, सेड द प्रिंस, राजकुमार ने कहा। फॉर अवे अक्रॉस द सिटी, दूर शहर के पार, आई सी अ यंग मैन इन अ गैरेट, मैं देख रहा हूँ एक छोटा सा व्यक्ति है। वो अपने एक गैरेट में, एक छोटी सी कोठरी में है। ही इज लीनिंग ओवर अ डेस्क कवर्ड विद पेपर, उसका सिर झुका हुआ है डेस्क पर, और डेस्क पर बहुत सारे कागज रखे हुए हैं। एंड इन द ग्लास बाई his side there is a bunch of bicon violets, और साइड में कुछ गिलासेस रखे हुए हैं और बहुत सारे सूखे हुए वायलेट रखे हुए हैं। हिज हेयर इज ब्राउन एंड क्रिप्स, उसके जो बाल हैं ब्राउन हैं, घुंघरैले हैं। एंड हिज लिप्स आर रेड, और उसके जो लिप्स हैं वो लाल हैं। एज पोम ग्रेनेट, जैसे कि मूंगा होता है। एंड ही हैज़ लार्ज एंड ग्रीमी आइज, उसकी बड़ी बड़ी और सपनों भरी आँखें हैं। ही इज़ ट्राइंग टू फिनिश अ प्ले फॉर द कैरेक्टर ऑफ द कैरेक्टर, वो एक थिएटर के कैरेक्टर के लिए एक प्ले लिख रहा है, नाटक लिखने को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। बट ही इज़ टू कोल्ड टू राइट एनी मोर, लेकिन वो इतना ठंडा हो गया है कि वो और लिख नहीं पा रहा है, क्योंकि उसकी भक्ति में आग नहीं लगी है। देयर इज़ नो फायर इन द ग्रेट, क्योंकि उसकी भक्ति में आग नहीं है। एंड हंगर हैज़ मेक हिम फेंट, और भूख की वजह से वो बेहोश हो रहा है। I will wait with you one night longer, said the swallow, who really had a good heart. He asked if he should take another ruby to the young playwright. Also, alas, I have no ruby now, said the prince. My eyes are all that I have left. They are made of rare sapphires, which were out of India 1,000 years ago. He ordered the swallow to pluck out one of them and take it to the playwright. He will sell it to the jeweler and buy firewood and finish his play, he said. आई विल वेट विद यू वन नाइट लॉन्गर, मैं तुम्हारे साथ एक रात और रुकूंगा, सेड द स्वॉर्ड, गौरव ने कहा। हु रियली हैड अ गुड हार्ट, जिसका दिल वास्तव में बहुत अच्छा था। ही आस्क्ड इफ ही शुड टेक अनदर रूबी टू द यंग प्लेराइट, उसने कहा कि अब उसके पास एक और रूबी क्यों नहीं है जो वो नाटक लिखने वाले को दे सके। हेलास आई हैव नो रूबी नाउ, सेड द प्रिंस, राजकुमार ने कहा दुख है कि मेरे पास और रूबी नहीं है। माई आईज आर ऑल दैट आई हैव लेफ्ट, अब तो मेरी आंखें ही बची हैं। दे आर मेक ऑफ रेयर सेफायर, और ये मुश्किल से मिलने वाला सेफायर है, विच आर ब्रॉट आउट ऑफ इंडिया 1,000 years ago, जिसे भारत के बाहर से लाया गया था 1,000 साल पहले। ही ऑर्डर द swallow टू प्लक आउट वन ऑफ them, उसने swallow को ऑर्डर किया कि इनमें से एक को तोड़ लो, एंड टेक इट टू द प्ले राइटर, और इसे नाटक लिखने वाले के पास ले जाओ। ही विल सेल इट टू द ज्वेलर, वो इसे ज्वेलर को बेचेगा। एंड बाई फायरवुड, आग खरीदेगा, फायरवुड मतलब आग जलाने वाली लकड़ी खरीदेगा। एंड फिनिश हिज प्ले, ही सेड, उसने कहा कि वो अपने प्ले को कंप्लीट करेगा। Dear prince, said the swallow, I cannot do that. And he began to weep. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, do as I command you. So the swallow plucked out the prince's eyes and flew away to the young man's garret. It was easy enough to get in, as there was a hole in the roof. Through this is darted and came into the room. The younger man had his head buried in his hands, so he did not hear the fluter
of the bird's wing, and when he looked up, found a beautiful sapphire lying on the bed. Withered violets. गए प्रिंस, सेड द सॉलो। सॉलो ने कहा, प्यारे राजकुमार, आई कैन नॉट डू दैट, मैं ऐसा नहीं कर सकता। एंड ही बिगेन टू वीप, और वो रोने लगा। सॉलो सॉलो लिटिल सॉलो, गौरैया गौरैया छोटे गौरैया, सेड द प्रिंस, राजकुमार ने कहा, डू एज आई कमांड यू, वैसे ही करो जैसा मैं तुमसे कह रहा हूँ। सो द सॉलो पिक आउट द प्रिंस आई, तो फिर गौरैया ने राजकुमार की आंखें निकाल ली। एंड फ्लू अवे टू द यंग मैन्स गैरेज, और उड़ करके उस युवा पुरुष के गैरेज में गया। इट वॉज ईजी इनफ टू गेटिंग, उसके अंदर जाना आसान था। एज देयर वॉज अ होल इन द रूफ, क्योंकि उसकी छत में होल था। तो दिस ही डार्टेड एंड केम इन टू द रूम, जहाँ से उसने प्रवेश करके कमरे में चला गया। द यंग मैन हैड हिज हेड ब्यूरिड इन हिज हैंड, उस यंग मैन ने अपने जो हेड था उसको कवर किया हुआ था अपने हाथों से। सो ही डिड नॉट हियर द फ्लैटर ऑफ द बर्ड्स विंग्स, इसलिए वो पक्षी की पंखों के फड़फड़ाने की आवाज़ को नहीं सुन पाया। एंड व्हेन ही लुक अप ही फाउंड द ब्यूटीफुल sapphire lying on the withered violets, और जब उसने देखा तो जो वहाँ पर सूखे हुए पत्ते पड़े थे उन पर उसने देखा खूबसूरत सैफायर को। I am beginning to be appreciated, he cried. This is from some great admirer. Now I can finish my plate. And he looked cute, happy. The next day, the swallow flew down to the harbor. He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. I am going to Egypt, cried the swallow, but nobody minded. And when the moon rose, he flew back to the happy prince. I have come to bid did you goodbye, he cried. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, will you not stay with me one night longer? It is winter, answered the swallow, and the snow will soon be here. In Egypt, the sun is warm on the green palm trees, and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them. आई एम बिगनिंग टू बी अप्रिशिएटेड, ही क्राइड। वो चीखा कि मेरी प्रशंसा होनी चाहिए। दिस इज फॉर्म सम ग्रेट एडमायरर नाउ, और अब तो मेरे कुछ प्रशंसक भी बन गए हैं। कैन फिनिश माई प्ले, अब मैं अपना प्ले पूरा कर सकता हूँ। एंड ये लुक क्वाइट हैप्पी, और वॉच हैप्पी दिखाई दे रहा है प्ले राइटर। द नेक्स्ट डे द swallow flew down to the harbor. नेक्स्ट डे जो गौरैया था वो उड़ करके हार्बर पर गया। He sat on the mast of a large vessel, और वो एक बड़े से पानी के जहाज़ की मास्ट यानी जो सब अगला ऊंचा हिस्सा होता है वहाँ पर बैठा। एंड वॉच द सेलर्स वर्किंग, और नाविक के काम को देखने लगा। आई एम गोइंग टू इजिप्ट, मैं इजिप्ट जा रहा हूँ, क्राइड द swallow, गौरैया चिल्लाया। बट nobody minded, किसी ने भी उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। एंड व्हेन द मून रोज ही फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस, और जब चंद्रमा निकल आया वो वापस आ गया हैप्पी प्रिंस के पास में। आई हैव कम टू बिग यू गुड बॉय, बिग BIG, बिग ही लिखा है, बिग नहीं है ये, है ना। बिग का मतलब होता है कि कहना। आई हैव कम टू बिग यू गुड बाय, ही क्राइड, उसने कहा मैं तुमसे गुड बाय कहने आया हूँ, अलविदा कहने आया हूँ। swallow swallow लिटिल swallow, गौरैया गौरैया छोटे गौरैया, said the prince, राजकुमार ने कहा, will you not stay with me one night longer, क्या तुम मेरे साथ एक रात और नहीं रुक सकते? It is winter, answered the swallow, swallow ने कहा जाड़ा है। And the snow will soon be here, और जल्दी यहाँ पे बर्फ गिरने लगेगी। In Egypt the sun is warm on the green palm trees, इजिप्ट में सूरज गर्म है, हरे भरे पॉम के पेड़ हैं। द क्रोकोडाइल लाई इन द मड, कीचड़ में मगरमच्छ पड़ा हुआ है। एंड लुक लेजली अबाउट देम, और वे सब वहाँ पे आलसी महसूस कर रहे हैं।
In the square below, said the happy prince, there stands a little match girl. She has let her matches fall in the gutter, and they are all spoiled. Her father will beat her if she does not bring home some money. And she is crying. She was not no shoes or stockings, and her little hand is bare. Uh, Pluck out my other eye and give it to her, and her father will not beat her. I will stay with you one night longer, said the swallow, but I cannot pluck out your eye. You would be cured blind. Hmm. Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Do as I command you. So he plucked out the prince's other eye and darted down with it. He sought post the magic and slipped the jewel into the palm of her hand. Hmm. इनका स्क्वायर ब्लू चौराहे के पास सज्ञ हैप्पी प्रिंस राजकुमार ने कहा, हैप्पी प्रिंस ने कहा, गेर स्कैंगल लिटिल मैच गर्ल, वहाँ पर एक लड़की खड़ी है माचिस बेचने वाली। शी हैज़ लेट हर मैचेस फॉल इन द गटर, उसके जो माचिस हैं वो नाली में गिर गई हैं। एंड दे आर ऑल स्पॉइल, और वो सब बर्बाद हो गई हैं। हर फादर विल बीट हर, उसके पिता उसे मारेंगे। इफ़ शी डज नॉट ब्रिंग होम सम मनी, अगर वो घर कुछ पैसा लेकर नहीं आएगी। एंड शी इज़ क्राइंग, और वो रो रही है। शी हैज़ नो शूज़, उसके पास जूते नहीं हैं, और स्टॉकिंग्स, या फिर उसके पास स्टॉकिंग्स भी नहीं है। एंड हर लिटिल हेड इज़ बेयर, और उसका छोटा सा सिर भी बेयर है, क्योंकि उसके सिर पर भी कोई पल्लू वगैरह नहीं है। प्लक आउट माई अगर आई, मेरी दूसरी आँख निकाल लो। एंड गिव इट टू हर, जाकर के उसे दे दो। एंड फादर विल नॉट बीट हर, फिर उसके पिता उसे नहीं मारेंगे। आई विल स्टे विद यू वन नाइट लॉन्गर, सेड द स्वॉलो, और यह पक्षी ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ एक रात और रुकूंगा। बट आई कैन नॉट प्लक आउट योर आई, पर मैं तुम्हारी आँख नहीं निकाल सकता। यू वुड बी क्वाइट ब्लाइंडिंग, तुम तो बिल्कुल अंधे हो जाओगे फिर। स्वॉलो स्वॉलो लिटिल स्वॉलो, गौरैया गौरैया छोटे गौरैया, सिख प्रिंस राजकुमार ने कहा, डू एज आई कमांड यू, वैसे ही करो जैसे मैं कहता हूँ। सो ही प्लक आउट द प्रिंस अगर आई, इसलिए उसने राजकुमार की दूसरी आँख निकाल ली। एंड गेट डाउन विथ इट, और इसे लेकर के गया। ही स्वीप पास द मैच गर्ल, और उसने इसे मैच गर्ल के पास पहुंचा दिया। स्लिप द ज्वेल इनटू द पाम ऑफ हर हैंड, और वे जो मोती था वो उसके हथेली में रख दिया। What a lovely bit of glass, cried the little girl, and she ran home, laughing. Then the swallow came back to the prince. You are blind now, he said, so I will stay with you always. No, little swallow, said the poor prince. You must go away to Egypt. No, I will stay with you always, said the swallow, and he slept out at the prince's feet. All the next day he sat on the prince's shoulder and told him stories of what he had seen in lands. Strange lands. Dear little swallow, said the prince, you tell me of marvelous things, but more marvelous than anything is the suffering of men and women. There is no mystery of so great as mystery. Fly over my city, little swallow, and tell me what you see there. See there. ओके, लवली बिट ऑफ ग्लास, हाँ कितना प्यारा सा ग्लास है, शीशा है। क्राइड द लिटिल गर्ल, छोटी लड़की चिल्लाई। एंड सी रैंग होम लाफिंगली, और वो हंसते हुए भाग गई अपने घर को। देन द स्वॉलो केम बैक टू द प्रिंस, फिर जो राजकुमार के पास वो गौरैया पक्षी वापस आया। यू आर ब्लाइंड नाउ, तुम अब अंधे हो गए हो, इससे उसने कहा। सो आई विल स्टे विद यू ऑलवेज, तो मैं अब हमेशा ही तुम्हारे पास रहूँगा। क्यों लिटिल स्वॉलो, सेड द पुअर प्रिंस, बेचारे राजकुमार ने कहा, नहीं गौरैया ऐसा मत करो। यू मस्ट गो अवे टू इजिप्ट, तुम इजिप्ट जरूर चले जाओ। नो, आई विल स्टे विद यू ऑलवेज, नहीं मैं हमेशा तुम्हारे पास में रहूँगा, सेड द स्वॉलो, गौरैया ने कहा। एंड ही स्लेप्ट एट द प्रिंस फीट, और वो राजकुमार के पैरों के पास में सो गए। ऑल द नेक्स्ट डे ही सैट ऑन द प्रिंस शोल्डर, नेक्स्ट डे वो राजकुमार के कंधे पर बैठ जाकर एंड टोल्ड हिम स्टोरीज ऑफ व्हाट ही हैड सीइंग इन स्ट्रेंज लैंड्स,
और उस विचित्र भूमि पर जो भी वो देखता वो राजकुमार को बताता। डियर लिटिल स्वैलो, प्यारे छोटे गौरैया, से क्या प्रिंस राजकुमार ने कहा। यू टेल मी मार्वलस थिंग्स, तुमने बहुत शानदार चीज़ें मुझे बताई है। बट मोर मार्वलस गैंग एनीथिंग इज द सफरिंग ऑफ मैन एंड वोमेन। लेकिन सबसे ज़्यादा जो शानदार है वो है कि आदमी हो या औरत, के सब बेचारे बहुत परेशान हैं। देर इज़ नो माइस्ट्री सो ग्रेट एज माइजरी। कोई भी रहस्य उतना महान नहीं होता जितना कि दुख। फ्लाई ओवर माई सिटी, मेरे शहर के ऊपर उड़ करके जाओ लिटिल स्वैलो, प्यारे गोरैया, एंड टेल मी व्हाट यू सी देयर, और मुझे बताओ तुमने वहाँ पर क्या देखा। So the swallow flew over the great city and saw the rich making merry in their beautiful houses, while the beggars were sitting at the glasses. He flew into lanes and saw the white faces of starving children looking all listlessly at the black streets. Under the archway of a bridge, two little boys were lying in each other's arms to try and keep themselves warm. How hungry we are, they said. You must not lie here, shouted the watchman, and they wandered out into the rain. सो द स्वैलो फ्लू ओवर द ग्रेट सिटी, इसलिए उस महान शहर के ऊपर से गोरैया पक्षी उड़ करके गया। एंड सॉ द रिच मेकिंग मैरी इन देयर ब्यूटीफुल हाउस, और वहाँ पर उसने देखा कि जो अमीर लोग हैं वो तो अपने सुंदर घरों में खुशी खुशी रहते हैं। While the beggars were sitting at the gates, जबकि जो भिखारी हैं वो उनके दरवाजों पे बैठे रहते हैं। He flew into dark lanes, वो अंधेरे से भरी हुई गलियों में गया। And saw the white faces of starving children, और उसने देखा भूखे बच्चों के सफ़ेद पड़ गए के चेहरे। Looking out listlessly at the black streets, और वे उस अंधेरे से भरी गली में बेचैन थे। Under the archway of a bridge, two little boys were lying in each other's arms to cry and keep themselves warm. और एक ब्रिज था, पुल, उसके नीचे जो लड़के थे लेटे हुए थे, एक दूसरे का हाथ पकड़ करके एक दूसरे को गर्म करने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि ठंड पड़ रही थी वहाँ पर। हाउ हंग्री वी आर, जैसे उन्होंने कहा कि हम कितने भूखे हैं। यू मस्ट नॉट लाई हेयर, तुम्हें यहाँ पे नहीं लेटना चाहिए। शाउटेड द वॉचमैन, जो वॉचमैन था उसने चीख करके कहा। एंड दे वॉन्डर्ड आउट इनटू द रेन, और वे बारिश में इधर उधर भटकने लगे। Then you flew back and told the prince when you had seen. I am covered with fine gold, said the prince. You must take it off leaf by leaf and give it to the poor. The living always think that gold can make them happy. Leaf after leaf of the fine gold of the swallow picked off, till the happy prince looked too dull and grey. Leaf after leaf of the fine gold he brought to the poor, and the children's faces grew rosy, and laughed and played in the street. We have bread down, and now they cried. Then flew back and told the prince what he had seen. फिर वो वापस गया और उसने सब कुछ बताया प्रिंस को, जो कुछ भी उसने देखा। आई एम कवर्ड विथ फाइन गोल्ड, मैं कवर हूँ एक बहुत अच्छे सोने से। यू मस्ट टेक इट ऑफ, तुम इसे उतार लो, लीफ बाई लीफ, एक एक पत्ती को, एंड गिव इट टू द पुअर, और इसे गरीबों को दे दो। द लिविंग अवे थिंक दैट गोल्ड कैन मेक देम हैप्पी, और मुझे लगता है कि जो लोग वहाँ पे रहते हैं सोना उनको खुश कर देगा। लीफ आफ्टर लीफ ऑफ द फाइन गोल्ड द स्वैलो पिकअप, और एक एक सोने की जो पत्तियाँ थी जिससे ढका हुआ था प्रिंस गोरैया ने उसे उतार लिया। टिल द हैप्पी प्रिंस लुक क्वाइट डल एंड ग्रे, अब हैप्पी प्रिंस जो था वो डल यानी भद्दा दिखाई दे रहा था, ग्रे कलर का दिखाई दे रहा था। लीफ आफ्टर लीफ ऑफ द फाइन गोल्ड ही ब्रॉट टू द पुअर, एक एक सोने की पत्ती उतार करके उस गोरैया ने गरीबों को देगी। एंड द चिल्ड्रन फेसेस ग्रू रोजियर, बच्चों के चेहरे गुलाब की तरह खिल गए। ये लॉफ एंड लॉफ इन द स्ट्रीट, और वे गली में हंसने लगे और खेलने लगे। वी हैव ब्रेक नाउ, ये क्राइक, उन्होंने कहा कि अब हमें खाने को रोटी मिलेगी।
Then the snow came, and after the snow came the frost. The streets looked at as if they were made of silver. Everybody went about in furs, and the little boys wore scabbard caps and skated on the ice. The poor little swallow grew colder and colder, but he would not leave the prince. He loved him too well. He picked up crumbs outside the baker's doors when the baker was not looking and tried to keep himself warm by flapping his wings. But at least he knew that he was going to die. He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more. Goodbye, dear prince, he murmured. Will you let me kiss your hand? दिन का स्नो खेम फिर स्नो आ गया, बर्फ पड़ने लगी। एंड आफ्टर गया स्नो केम का फ्रोस्ट, और बर्फ के बाद कोहरा आ गया। द स्ट्रीट लुक एज इफ दे वर मेड ऑफ सिल्वर। सड़कें ऐसा लगा जैसे चांदी की बनी हुई हैं। एवरी बगी वेंट वॉकिंग फर। हर कोई पंखों के बने हुए जो फर होता है, गर्म कपड़े होते हैं, उसमें चला गया। एंड द लिटिल बॉयज वर स्कार्फ लेग कैप्स। और बच्चों ने क्या किया, जो स्कार्फ होता है कैप वो लगा ली। एंड स्केटिंग ऑन द आइस, और वे आइस पर स्केटिंग करने लगे। या कोल लेकिन सॉलो ग्रो कोलगर, वो जो गौरैया छोटा सा पक्षी था वो ठंडा होने लगा। एंड कोलगर और ठंडा होने लगा। बट ही कुड नॉट लिव द प्रिंस, फिर भी उसने राजकुमार को नहीं छोड़ा। ही लव्ड हिम टू वेल, वो उसे बहुत प्यार करता था। ही पिक अप क्रम्स आउटसाइड द बेकर्स डोर व्हेन द बेकर वाज नॉट लुकिंग। जब बेकर देख नहीं रहा था तो वो वहाँ से थोड़े से जो क्रम्स था वो ले आया, मतलब आग, जो लकड़ी होगी जिसमें आग लगी हुई होती है ना। एंड ट्राई टू कीप हिमसेल्फ वार्म बाय फ्लैपिंग हिज विंग्स, और अपने पंखों को फड़फड़ा करके अपने आप को गर्म रखने की कोशिश करने लगा। बट एट लास्ट ही न्यू दैट ही वाज गोइंग टू डाई, पर आखिर में उसे पता चल गया कि वो तो मरने जा रहा है। ही हैड जस्ट इनफ स्ट्रेंथ टू फ्लाई अप टू द प्रिंस सोल्जर वंस मोर, और उसके पास बहुत थोड़ी सी ताकत बची थी जिससे कि वो उड़ करके प्रिंस के कंधों पर गया एक बार फिर से। गुड बाय डियर प्रिंस, ही मर्मर्ड। वो बुगाया कि अलविदा प्रिंस, विल यू लेट मी किस योर हैंड, क्या तुम मुझे अपने हाथों पर एक प्रेम प्रतीक देंगे दोगे। I am glad that you are going to Egypt at last, little swallow, said the prince. You have stayed too long here, but you must kiss me on the lips, for I love you. It is not to Egypt that I am going, said the swallow. I am going to the house of death. Death is the brother of sleep, is he not? And he kissed the happy prince on the lips and fell down dead at his feet. At the moment, a curious crack sounded inside the statue as if something had broken. The fact is that the little heart had snapped right in two. It certainly was a dreadfully harsh frost. आई एम ग्लैड दैट यू आर गोइंग टू इजिप्ट एट लास्ट लिटिल स्वॉलो, सेड द प्रिंस। राजकुमार ने कहा, छोटे गौरैया, मुझे खुशी हुई कि तुम आखिर में इजिप्ट जा रहे हो। यू हैव स्केट टू लॉन्ग हेयर, तुम यहाँ बहुत लंबे समय तक रहे। बट यू मस्ट किस मी ऑन द लिप्स, तुम मेरे होठों पर भी प्रेम प्रतीक दे सकते हो। फॉर आई लव यू, क्योंकि मैं तुम्हें प्रेम करता हूँ। इट इज़ नॉट टू गो इजिप्ट दैट आई एम गोइंग, सेड द स्वॉलो। गोरे पक्षी ने कहा कि मैं इजिप्ट नहीं जा रहा हूँ। आई एम गोइंग टू द हाउस ऑफ डेथ, मैं मरने जा रहा हूँ। डेथ इज द ब्रदर ऑफ स्लीप, और मृत्यु नींद का भाई है। इज ही नॉट, क्या ऐसा नहीं है। एंड ही किस द हैप्पी प्रिंस ऑन द लिप्स, और उसने हैप्पी प्रिंस के होठों पर प्रेम प्रतीक दिया। एंड फेल डाउन डेड एट हिज फीट, उसके पैरों में गिरकर मर गया। एट दैट मोमेंट, उसी समय, द क्यूरियस क्रैक साउंड इनसाइड द स्टैचू, एक अजीब सा क्रैक का साउंड आया स्टैचू के अंदर से, एज इफ समथिंग हैड ब्रोकन, जैसे कि कोई चीज़ टूट गई हो। द फैक्ट इज दैट द लिविंग हार्ट हैड स्नैप्ड राइट इन टू, सच्चाई ये थी कि उसका जो लेग का बना हुआ हार्ट था वो दो टुकड़ों में टूट गया था। लेकिन सर्टेनली वॉज अ ग्रेटफुली हार्ड फ्रॉस्ट, और ये
भयानक रूप से अचानक से टूटने लगी। Early the next morning, the mayor was walking in the square below, eh, in company with the town conciliars. As they passed the column, he looked up at the statue. Dear me, how shabby the happy prince looks, he said. How shabby indeed, cried the town councillors, who always agreed with the mayor, and they went up to look at it. The ruby has fallen out his sword, his eyes are gone, and he is golden no longer, said the mayor. In fact, he is little better than a beggar. Little better than a beggar, said the town councillors. And Hari is actually dead, but at his feet, continued the mayor. We must really issue a proclamation that birds are not to be allowed to die here, and the town clerk made a note of the suggestion. अर्ली द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह जल्द ही, द मेयर, मयूर नहीं मेयर, द मेयर वॉज वॉकिंग इन द स्क्वायर, कुछ चौराहे पर ना मेयर टहल रहे थे, ब्लो इन कंपनी विद द टाउन काउंसिलर्स, और अपनी सभासदों के साथ में। एज के पास का कॉलम, जैसे वो उस स्तंभ के पास से गुजरे, ही लुक अप एट द स्टैचू, उन्होंने उस मूर्ति को देखा। डियर मी, प्रिय, हाउ सैबी का हैप्पी प्रिंस लुक्स, ही सेड, उसने कहा कि हैप्पी प्रिंस कितना गंदा दिखाई देता है। हाउ सैबी इंगेज, वास्तव में बहुत गंदा है, क्राइड द टाउन काउंसिलर, जो नगर के सभासद थे उन्होंने कहा। वो ऑलवेज एग्री विद द मेयर, जो हमेशा मेयर की हाँ में हाँ मिलाते थे। एंड दे वेंट अप टू लुक एट इट, और वे आगे जा करके उसे देखने लगे। तो रूबी वॉज फॉलिंग आउट ऑफ हिज स्वॉर्ड, उसकी तलवार से रूबी तो गिर गया। हिज आइज आर गॉन, उसकी आंखें भी चली गई। एंड ही इज गोल्डिंग नो लॉन्गर, और अब वो सोने का भी नहीं रह गया, सेड द मेयर, मेयर ने कहा। इन फैक्ट ही इज लिटिल बेटर देन अ बेगर, और अब वो भिखारी से थोड़ा ही अच्छा लग रहा है। लिटिल बेटर देन अ बेगर, सेड द टाउन काउंसिलर्स, और जो नगर के सभासद थे उन्होंने भी कहा, हाँ भिखारी से थोड़ा ही अच्छा क्यों लग रहा है। एंड हियर इज एक्चुअली अ डेड बर्ड एट हिज फीट, कंटिन्यूड द मेयर, मेयर ने कहा कि उसके पैरों के पास में एक पक्षी मरा हुआ पड़ा है। वी मस्ट रियली इशू अ प्रोक्लेमेशन, हमें एक यहाँ पे नोटिस लगाना चाहिए, दैट बर्ड्स आर नॉट टू बी अलाउड टू डाई हेयर, पक्षियों को यहाँ पे मरना अलाउ नहीं है। एंड द टाउन क्लर्क मेक अ नोट ऑफ द सजेशन, और जो टाउन क्लर्क थे उन्होंने उसके सुझाव को नोट कर लिया। So they pulled down the statue of the happy prince. As he is no longer beautiful, he is no longer useful, said the art professor at the university. Then they melted the statue in a furnace. What a strange thing, said the overseer of the workmen at the foundry. This broken lead heart will not melt in the furnace. We must throw it away. So they threw it on a dust heap, where the dead swallow was also lying. सो ये पुल डाउन द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्रिंस, तो उन्होंने हैप्पी प्रिंस के जो स्टैचू था उसको डाल दिया। एज ही इज़ नो लॉन्गर ब्यूटीफुल, ही इज़ नो लॉन्गर यूजफुल, क्योंकि अब ना तो वो सुंदर था और ना ही उपयोगी था। सेड द आर्ट प्रोफेसर एट द यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय के प्रोफेसर ने कहा, आर्ट के प्रोफेसर ने कहा। देन दे मेल्टेड द स्टैचू इन अ फर्नेस, फिर एक भट्टी में उस स्टैचू को पिघला दिया गया। व्हाट अ स्ट्रेंज थिंग, सेड द ओवरसीयर ऑफ द वर्कमैन एट द फाउंड्री, और फिर वो जो फाउंड्री थी यानी कि संघशाला, वहाँ का जो कर्मचारी थे उसने कहा, ये विचित्र सी चीज़ क्या है। दिस ब्रोकन लेग हार्ट विल नॉट मेल्ट इन द फर्नेस, ये जो लेग का हार्ट है ये क्यों भट्टी में नहीं गलेगा। वी मस्ट थ्रो इट अवे, हमें इसे फेंकना पड़ेगा। सो दे थ्रो इट ऑन अ डस्ट हीप वेयर द डेड swallow was also lying, तो उन्होंने उसे कूड़े के घेर में फेंक दिया जहाँ पर वो पक्षी भी मरा हुआ पड़ा था। Bring me the two most precious things in the city, said God to one of his angels. And the angels brought him the leaden heart and the dead bird.
You have rightly chosen, said God. For in my garden of paradise this little bird shall sing forever more, and in my city of gold the happy prince shall praise me. ब्रिंग मी के टू मोस्ट प्रीसियस थिंग्स इन द सिटी, शहर से दो अनमोल चीज़ें लेकर के आओ। सेड गॉड टू वन ऑफ हिज एंजल, भगवान ने अपनी देवदूत से कहा। एंड द एंजल ब्रॉट हिम द लिविंग हार्ट एंड द डेड बर्ड, और जो देवदूत था वो लेकर के आया शीशे का दिल और मरा हुआ पक्षी। यू हैव राइटली चूजिंग, तुमने बिल्कुल सही चूज किया है, सेड गॉड, भगवान ने कहा। और इन माई गार्डन ऑफ पैराडाइज, मेरे स्वर्ग के बगीचे में, दिस लिटिल बर्ड सेल सिंग फॉर एवर मोर, ये छोटा पक्षी जो है वो हमेशा गाता रहेगा। एंड इन माई सिटी ऑफ गोल्ड द हैप्पी प्रिंस शैल प्रेज मी, और मेरा जो सोने का शहर है उसमें हैप्पी प्रिंस हमेशा मेरा प्रशंसा करता रहेगा, मेरा भजन करता रहेगा, मेरी भक्ति करता रहेगा। क्लियर है? Yes. समझ में आ गया? चलो।